ये कुछ ऐसा हमारा बॉक्स आया है। ये देखो अमेज़न से मंगाया था हमने, इतना बड़ा बॉक्स है कीबोर्ड के। गाइस वेलकम टू अनदर व्लॉग। ये है रोहित और अभी हम जा रहे हैं। आज रोहित किस लिए भाई 3 तारीख वो 4 तारीख है, तो आज अभिषेक भैया यहाँ पर है कन्या पूजन, तो हमें बुला रहे हैं। वो हमें हर बार बुलाते तो हम जा रहे हैं वहाँ पे। कुछ आज का ऐसा है, ये नई टी शर्ट ले आया था मैं विशाल मेगा मार्ट से, तो बताना कैसी लग रही है मुझे। तो चलते हैं फिर अभिषेक भैया के। हमारी पार्टी हो रही है, अब चल रहे हैं हम अभिषेक भैया के यहाँ पे। यो भाई यहाँ पर अभी कुछ नहीं आया है यार, हम ही रह गए। अच्छे छोटे मोटे से चले गए यहाँ से, हम रह गए हैं। और ये देखो मैं आ गया हूँ अब अभिषेक भैया के यहाँ से कन्या पूजन करके। अब रोहित इन्हें बता मेरा क्या है। मेरा एक ऑर्डर आया है फ्लिपकार्ट से, अमेज़ॉन से करा था हमने, अमेज़ॉन से करा था। तो क्या कह रहा, कितनी देर में आएगा? 5-10 मिनट में उसका कॉल आने वाला है। तो हमने अपना मंगाया कीबोर्ड और एक माउस, चिकलेट वाला कीबोर्ड सेम यही है जो अपना ऑफिस में, और माउस भी यही है। तो मिलते हैं, फ़ोन आ गया उसका, तो मिलते हैं बाद में अनबॉक्सिंग करते समय। तो यो गाइस ये रहा मेरा ऑर्डर। तो अभी हम चल रहे हैं ऑफिस में, तो यहाँ हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। कुछ ऐसा ऑर्डर है, अमेज़ॉन से मंगाया था हमने, ये रहा। तो इसकी करते हैं हम अनबॉक्सिंग। तो ये कुछ ऐसा हमारा बॉक्स आया है। ये देखो अमेज़ॉन से मंगाया था हमने, इतना बड़ा बॉक्स है कीबोर्ड के लिए। माउस अभी आया नहीं हमारा, अलग अलग ऑर्डर करा था मैंने। तो इसे करते हैं अनबॉक्स। देखते हैं इसमें कैसी पैकेजिंग दी है अमेज़ॉन। ये कुछ इतना अच्छी सी पैकेजिंग आई है इसमें, वाह शाइनी। वायर बहुत लंबा है, ये देखते हैं लैपटॉप में लग भी जाएगा कि नहीं। ऐसा लग तो जाएगा, इसमें कोई वैसी बात नहीं। वाह कनेक्ट हो गया, देखो लाइट आ गई, कनेक्ट तो हो गया। ये हमने अपने हार्ड मनी से मंगाया था, अपने पैसे जोड़ के। लैपटॉप भी हमने हार्ड मनी से लिया था पैसे जोड़ के। मुझे बहुत ज़रूरत थी लैपटॉप की और इसकी भी। तो अभी हो गई इसकी अनबॉक्सिंग। मैं आ गया हूँ अपनी छत पे। तो पंखा कैसे आवाज़ कर रहा है, ओ भाई इसे कर दो बंद, अभी गिर जाए। तो अब बनाएंगे हम अपना ओरियो शेक, जो कि सिर्फ मैं अपने लिए बनाऊँगा क्योंकि भाई की तबीयत है ख़राब। उसे ठंडा मना करा है, वैसे भी मम्मी को चॉकलेट इतनी पसंद नहीं है। बनाते हैं फिर शेक, मिलता हूँ आपसे शेक बना के। शेक तो अपना बन गया है, देखो ये बहुत हेल्दी है। इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स भी डाले हैं, काजू बादाम और अखरोट। तो इसे पी के आप भी पी लो, ये बहुत अच्छा, मैं आपको रिकमेंड करूँगा। आप बाहर से पीते हो 50 रुपये का, घर में 20 रुपये में बन जाता है, और मम्मी भी कुछ नहीं कहती, शाबाशी और देती है। चलो कुछ अच्छा तो खाया आज, तो मिलते हैं फिर इसे पी के, बाय। तो गाइस अब मैंने पी लिया है अपना ओरियो शेक। मैं कर रहा हूँ यहाँ का पंखा बंद और चलते हैं अब नीचे। तो आपको मैं नीचे जाके मिलता हूँ, क्योंकि अब टाइम हो रहा है 4:04, क्योंकि अब मुझे करना है ट्यूशन का काम। और फिर थोड़ी देर टीवी देख के मैं चले जाऊँगा ट्यूशन, और चलते हैं फिर नीचे। जब हम जा रहे हैं प्रसाद बांटने, कुछ लूले पूले से हैं। तो अब मैं मिलता हूँ मोहित के साथ ही, तो मोहित के पास मिलता हूँ। जब मैं आ गया मोहित के यहाँ, ये रहा अपना भाई यो यो यो। अभी हम जा रहे हैं हनुमान मंदिर, श्री हनुमान जी की प्रसाद चढ़ाने। आपको पहले बताया था, हम
पिछली बार भी मंगलवार को गए थे। तो वो तो डिलीट हो गया था, मैंने बताया था आपको। तो अभी चल रहे हैं हनुमान जी का प्रसाद चढ़ाने, आके मिलते हैं आपसे। मैं आ गया हूँ वहाँ से, हम तीनों आ गए हैं, क्या बोलते हैं, हनुमान मंदिर पे प्रसाद चढ़ा के। और टीका लगा भाई देख सकते हो। लगा मार रहा है। हाँ। मार बता इसे। मार ले इधर मार अपने प्रसाद मार फेंक के मार। वो प्रसाद से मजा मार फेंक के मार, बोर्ड मार दे फेंक के। ओ लगा ओ भाई, यहाँ तो खून खराब आ जाएगा। अब हम चल रहे हैं घर पे, तो घर जाके मिलता हूँ आपसे फिर। है भी नहीं, टीवी भी चल रहा है, तो मौके पे चौका मारते हैं, इस गेट को करते हैं बंद और चलाते हैं अपने व्लॉग्स, और फिर चलाएंगे अरुण पवार की वीडियो। तो अभी जाएंगे हम, कल हवन है तो हवन का सामान लेने जाएंगे, तो मिलते हैं, बाय। मैं आ गया हूँ अपने घर पे, और इधर कमरे में कोई भी नहीं है। और मम्मा क्या बना रही हो? नमकीन। क्या? नमकीन बना रही हैं, तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा कैसी बनती है नमकीन। तो अभी चल रहे हैं हम कमरे में। मैं आ गया ऊपर, यहाँ चल रहा गाना, तो अब मैं गाइस ऊपर आ गया हूँ, निकालता हूँ उसका जूस, देखता हूँ निकलता है सेबों का जूस या नहीं। ये विटामिन सी या डी के लिए अच्छा होता है, मम्मी के लिए निकाल रहा हूँ थोड़ा सा, तो निकालते हैं। जा रहा हूँ मैं राहुल भाई के साथ हवन का सामान लेने, उन्हें ऑफिस में है वो, तो बाइक लेके मुझे जाना है ऑफिस में, तो ऑफिस में जा रहा हूँ मैं, फिर जाएंगे हम हवन का सामान लेने। कल हवन का सामान लेके भी आ गए हैं, अपनी बाइक खड़ी है यहाँ, राहुल भाई गए ऊपर सामान वामान रखने, और ऑफिस में बड़ा आया हूँ। अब जा रहा हूँ मैं ऊपर, देखते क्या हो रहा है। मैंने खाना भी नहीं खाया है, 1.5-2 घंटा हो गया मुझे वहीं पर, जाम था बहुत। लिया था सामान अपने हवन का, और इधर से भी बैठे मेरा अपना बाबू। अब करता हूँ मैं वीडियो का एंड, ब्लॉग का एंड। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।